टोपी पहनकर गांव में कूद कूद कर खेल रहा है। टॉमी अपनी टोपी खो देता है। वह बहुत परेशान होता है और अपने दोस्तों कछुआ टीना और चिड़िया मिंकी को ढूंढने निकल पड़ता है। टॉमी, टीना और मिंकी मिलकर टोपी की तलाश करते हैं। वे पेड़ पर चढ़ते हैं, झरने के पास देखते हैं और छोटे छोटे बाधाओं को पार करते हैं। टॉमी फिसलता है और मिंकी उसे पकड़ती है। सभी हंसते हैं। अंत में टोपी एक खरगोश के बिल के पास मिलती है। टॉमी खुश होकर टोपी पहनता है। सब दोस्त मिलकर खुशी में नाचते हैं। टॉमी कहता है, दोस्ती और मदद से हर मुश्किल आसान हो जाती है।